के छुट्टे भी छुट्टे जी क्या नाम है? मेरा नाम ज्योति। कितनी जिन्हें पेड़ वगैरह डिग्गिया कोला डिग्गिया है तो कितना राती आया 1:30 बजे तूफान आया हाँ ते रसोई भी टुटी बाथरूम भी टुटी आ कमरे भी दरेड़ आई दी क्या आखना चाहते सरकार को? इ'यै सरकार गी इ'यै आखना भाई जेह्ड़ी साढ़ी है थोड़ी मदद करो और मैं श्यामलाल वत्सन कारपोरेटर वार्ड नंबर 48। जैसा कि आप देख रहे हैं कि रात को 1:30 बजे ये गिरा था और शुक्र है कि ये किसी का जानी नुकसान नहीं हुआ लेकिन माली नुकसान हुआ है। इनका मकान गिरा हुआ डैमेज हुआ है, रसोई इनकी डैमेज हुई है। और ये मैं अर्बन फॉरेस्ट्री की बात को हो या इरिगेशन डिपार्टमेंट तभी जो लिफ्ट इरिगेशन की बात हो रावी तभी इरिगेशन लिफ्ट उसकी बात हो, ये जल्द से इन सफ़ेदों को काटने के लिए पूरा किया था। काफ़ी देर से ये हमारा जो डिपार्टमेंट है जेडी की तरफ से उनको लेटर गया था लेकिन आज दिन तक वो काट नहीं सके। और आने वाले टाइम में जो और बहुत बड़ा हादसा हो सकता है। जैसे कि आप सफ़ेदे देख रहे हैं ये कहीं भी कभी भी गिर सकते हैं, कभी भी सफ़ेदे गिर सकते हैं, मकानों के ऊपर गिरेंगे और माली नुकसान तो है लेकिन जानी नुकसान होने का पूरा अंदेशा है। मेरी रिक्वेस्ट रहेगी अर्बन फॉरेस्ट्री से और हमारा जो रावी तभी इरिगेशन डिपार्टमेंट है उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट जल्द से जल्द ये सफ़ेदे जो कटने चाहिए, नहीं तो आने वाले टाइम में ये बहुत बड़े हादसे को जन्म दे सकते हैं। जैसा आप देखें ये गरीब हैं बेचारे, शुक्र है कि बेचारे कोई जान बच गई। और ये मैं ये भी बता दूँ ये बेचारा कैंसर का पेशेंट है, जो उसके जिसने जो मनोकामना जो कैंसर का पेशेंट है और गरीब हैं, ये पक्का वो नहीं बना सकते थे और वो भी इनका डैमेज हो गया है। लिहाजा मेरी अपील रहेगी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से भी कि इनकी फौरी तौर पर इनकी हेल्प होनी चाहिए, मदद होनी चाहिए ताकि जिनका घर जो डैमेज हुआ है उसकी भरपाई हो सके।